Hello everyone, myself Milan Mathur and welcome to our YouTube channel. As you all know, I have uploaded one video already regarding to spoken English, which is one of the most easiest series of candidates who have a keen desire to learn English. I am going to teach you step by step and in a very easy manner. Already in my first video, I have explained what is tenses. As you all know, tense is a very essential part. When we are learning English, it is very much essential that we have a proper amount of knowledge accordingly whatever we are needed. So I have explained in that video that tense and sentences both are two different things. Some people relate tense and sentences. They always used to say that if you want to be a fluent speaker, you may get whatever the tenses is. If you are fluent in tenses, if you have a proper command in tenses, then you will be a English speaker in a fluent manner. But it's not true. Tense only indicates you about time. We used to communicate in sentences. So these are two different things, and it is very much essential to have a command on both. Okay, if you are learning English. So before starting this video, if you haven't watched that video, so please must visit that video first. From there you will get introduction of tenses. Now today I am going to teach you types of tenses. I know many of you have already known that there are three types of tenses and their names and blah blah blah, but as I have told you that it's a series of a course, so I am going step by step. If you already know, you may skip that part of our video, and if you want to be revise it, so it's your choice. Okay, so let us start. Tense, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं काल, जो कि समय का प्रतिपादक है, समय को परिभाषित करता है. अब हम बात करते हैं यहां से टाइप्स की. तो टाइप्स ऑफ टेंस, टेंस के कितने टाइप्स हैं? यस राइट, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ टेंसेस. टेंस की थ्री टाइप्स होते हैं. अब वो थ्री टाइप्स कौन से हैं? फर्स्ट वन इज प्रेजेंट टेंस, सेकेंड वन इज पास्ट टेंस एंड द थर्ड वन इज फ्यूचर टेंस. प्रेजेंट टेंस को हम हिंदी में क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, बताइए जरा. राइट, वर्तमान काल बोलते हैं. सिमिलरली पास्ट टेंस, भूतकाल. फ्यूचर टेंस, भविष्यकाल. वेरी गुड फ्रेंड्स, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ टेंसेस, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस, फ्यूचर टेंस. प्रेजेंट टेंस मीन्स वर्तमान काल, पास्ट टेंस मीन्स भूतकाल, फ्यूचर टेंस मीन्स भविष्यकाल. एज द टेंस इज डिवाइडेड इंटू थ्री टाइप्स, सिमिलरली दीज थ्री टाइप्स ऑफ टेंसेज इज डिवाइडेड इंटू इट्स फोर सब काइंड. यस, फोर सब काइंड. What is that? First is simple present tense. Second one is present continuous tense. Third one is present perfect tense. Fourth one is present perfect continuous tense. Yes, these are four subtypes of tenses. Here I am writing only the type of present. Similarly, we will deal with future, past and future. Okay,
So the first type of present tense is simple present tense. First हम present की define की बात कर लेते हैं. When a time frame of a work is done in a present time, वो समय अवधि जो वर्तमान के साथ चल रही है, वर्तमान काल से डील कर रही है, उसे हम present tense बोलते हैं. When a time frame of a work is being done in the past, when the time frame under the discussion is being in the past, so that is called bhutkal, past tense. And when the time frame under the discussion is going to be discussed in future, that is called future tense. जो अभी चल रहा है वो वर्तमान, जो बीत चुका वो भूतकाल, जो आने वाला है वो भविष्यकाल. अब वर्तमान काल की बात करते हैं. As you all know that one day contains 24 hours, we perform certain activities in a day. Some we have done, some we are performing, some we usually used to perform. So in these manner, present tense, past tense and future tense is also divided into four sub kinds. Simple present tense, जिसको हम बोलते हैं सामान्य वर्तमान काल. दिन भर में जो भी काम आप करते हैं या जनरली आप रेगुलरली करते हैं, जैसे आई गो टू टेम्पल एवरी डे, आई गोज टू टेम्पल एवरी डे, वी गो टू मार्केट, ही ईट्स अलॉट, तो ये सारी चीज़ें किस में आती है? सिंपल यूजुअल डेली रूटीन वर्क्स. कंटिन्यूस, जिसमें हम बोलते हैं कोई काम कंटिन्यू चल रहा है, रहा रही रहे ऐसा कुछ, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस. इसको बोलते हैं हम निरंतर. सामान्य काल, निरंतर काल. निरंतर है ना, कंटिन्यू चल रहा है. दैट आई एम टीचिंग टू यू, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ. फैन इज मूविंग, पंखा चल रहा है. यू आर ऑब्जर्विंग मी, आप मुझे सुन रहे हैं, ध्यान से सुन रहे हैं, तो दैट इज निरंतर. परफेक्ट यानी पूर्ण, जो पूर्ण हो चुका है, कंप्लीटेड. जैसे स्टूडेंट्स बोलते हैं ना, आई हैव डन, मेरा हो गया, मैंने लिख लिया. इसके बाद जैसे यू हैव लिसन्ड, आपने सुन लिया, दैट इज पूर्ण काल. परफेक्ट कंटिन्यूस, नाम से ही देखिए आप, इसमें परफेक्ट और कंटिन्यूस दोनों का मिक्स है, दोनों के एलिमेंट्स जो है वो इसके अंदर मौजूद है. तो हम इसे बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, निरंतर पूर्ण या पूर्ण निरंतर. ठीक है, आप लोग चाहें तो यहाँ पे निरंतर की जगह आपको कहीं पर सतत का भी देखने को मिलेगा, तो कंफ्यूज ना हो, सतत निरंतर एक ही बात होती है, सतत पूर्ण. ठीक है, एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ. आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ. ओके, ये रेगुलर बात है, सिंपल प्रेजेंट. आई एम गोइंग टू स्कूल, मैं स्कूल जा रहा हूँ, कंटिन्यूस. I have gone to school. मैं स्कूल जा चुका हूँ. I am going to school since childhood. मैं बचपन से ही स्कूल जा रहा हूँ. तो इसमें क्या एलिमेंट मिला? जो childhood वाला एलिमेंट है वो परफेक्ट बता रहा है कि एक समय अवधि है कि मैंने कब से स्टार्ट किया, और कंटिन्यूस का एलिमेंट है दैट स्टिल आई एम गोइंग टू स्कूल, मैं अभी भी जा रहा हूँ. सो इस प्रकार से ये जो आपका प्रेजेंट है उसके फोर टाइप्स होते हैं. सिमिलरली आप पास्ट और फ्यूचर के नाम सब्स्टिट्यूट करके लिख सकते हैं. मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल प्रेजेंट है, जहाँ पर प्रेजेंट है आप लोग फ्रेंड्स पास्ट सब्स्टिट्यूट कर लीजिएगा, तो क्या हो जाएगा, ये सिंपल पास्ट टेंस, पास्ट कंटिन्यूस टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस. सिमिलरली डू विद द थर्ड वन विच इज़ फ्यूचर टेंस. सिंपल फ्यूचर टेंस, फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस, फ्यूचर परफेक्ट टेंस, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस. सो lastly we get 4 into 3 12 kinds of tenses. So you have to be very much prepared, very much alert about these 12 kinds of tenses. In another video I will teach what is sentence, because when we start framing a sentence by the means of a structure, it is very much essential that we have a proper amount of knowledge regarding tenses and sentences. वहाँ पर आपको क्यूरी नहीं आनी चाहिए. सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन बाय बाय, सी यू, टेक केयर.